गाइस आजकल फ्री फायर में सिर्फ कंट्रोवर्सी चल रहा है। जिसे देखो इसने उसको गाली दिया, उसने इसको गाली दिया, उसने उसको माँ बहन की गाली दिया, गाली ने उसको माँ बहन दिया है? मतलब क्या समझ कर। राउडी भाई, हाँ चिंटू, हमारे गिल्ड में एक नया बंदा आया है। वो गिल्ड के सारे बंदों को हरा रहा है कस्टम में। यहाँ तक कि उसने लीडर जी और गिल्ड के बेस्ट रेसर ये सब कृष्णा को भी 8-0 से हरा दिया। भाई आपका नाम, पावर, इज्जत, गेम प्ले सब मिट्टी में मिला देगा वो। चलो अब आप जाके उसे दिखा दो राउडी का पावर। क्या उसका नाम मिस्टर परो जगन्नाथ है? हाँ भाई, पर आपको कैसे पता? उसने गिल्ड में आते ही सबसे पहले मुझे ही हराया।